क्रैकिंग नकल्स कॉजेज आर्थराइटिस, ट्रू और फॉल्स? लेट्स फाइंड आउट। जो हमारी फिंगर्स हैं उनमें जॉइंट्स हैं जिनमें साइनोवियल फ्लूइड है। साइनोवियल फ्लूइड में एयर बबल्स नॉर्मली बनते हैं। जब हम पर्टिकुलरली किसी एंगल पे इनको बेंड करते हैं तो एक पॉप साउंड आती है। दैट इज जो बबल जब बर्स्ट करता है उसकी आवाज है। देयर इज नथिंग मोर टू इट। सो क्रैकिंग नकल्स इज एब्सोल्युटली नॉर्मल। इसमें कोई आपको अर्थराइटिस नहीं होगा, कोई उंगलियां मोटी नहीं होंगी। यू कैन क्रैक ऑल यू वांट, नथिंग टू वरी अबाउट।